हेलो दोस्तों, electronics.com.आज में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस फ़ैन में खटखट की आवाज़ आ रही है और खटखट करते करते ये रुक जा रहा है। जब ऐसा फ़ैन में होने लगे तो आप इसको बंद कर दीजिए, ज़्यादा इसको चलते हुए मत रखिए। इससे क्या होता है कि कॉइल जलने का ज़्यादा चांस होता है। ठीक है, तो मैं इस फ़ैन को पहले से खोल के रखा हूँ ताकि वीडियो छोटा हो, वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं इसको कैसे बनाना है। सर, स्क्रू को खोल के तार को आप सीधा करके इससे अलग कर ले, बीच में कर ले ताकि इसको निकालते समय तार कटे नहीं। तो दोस्तों, ऐसे फ़ैन में जो खटखट की आवाज़ दे रहे हूँ और दे के बंद हो रहा है, उसमें ये वायरिंग होता है। ये 6201 है और इसका नंबर 6202 है। ये जब दोनों ख़राब हो जाते हैं तब फ़ैन में ये सब प्रॉब्लम आने लगते हैं। तो हम लोग क्या करना है, इसको निकाल के दूसरा लगा देना है। तो उसके लिए आप मार्केट से दो बेरिंग ला सकते हैं, एक 6201, 6202। एक थोड़ा छोटा होगा, एक थोड़ा सा बड़ा होगा, माइनर बड़ा होगा। तो चलिए शुरू करते हैं, इसको कैसे निकालना है और कैसे लगाना है। नीचे वाले को निकालने के लिए इस टाइप का पुलर आता है और ऊपर वाले को निकालने के लिए इस टाइप का पुलर आता है। आप इसे चाहें तो दोनों तरफ का निकाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास दो है। ठीक है ना। अगर आपके पास नहीं है तो आप बताइएगा कि बिना पुलर के हम कैसे निकालें वायरिंग को, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। तो इस बैरिंग को हटा के हम जो नए वाले बैरिंग लाए हैं उसको लगा देंगे। अब इसको पहले साफ़ कर लें ताकि इसमें कोई कचरा हो फिर बैरिंग में जाके बैरिंग ख़राब नहीं करे। तो आपको क्या करना है, बैरिंग ऊपर से रख देना है, जितना हाथ से दब जाए दबाइए। उसके बाद से गिलास के पीछे से चारों तरफ हिट करते रहिए। देख लें, ये पूरा जब बराबर हो जाए तो आप छोड़ दें। ठीक है ना। बैरिंग निकला हुआ नहीं है, ये जो है घाट इसके बराबर ही है। ठीक है। अब हम लोग को ये ऊपर वाले बैरिंग को बदल देना है। इसको बदल इस बैरिंग को बदलने के लिए इस पुअर की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है। ठीक है, देख पा रहे हैं कितना ज़्यादा गंदा हुआ है ये सब डस्ट आकर रुकते थे इसको, इसके वजह से खट खट के आवाज़ आता था। तो इसको भी हम लोग साफ़ कर देंगे अच्छे से। अब सेम वैसे ही इस बैरिंग को भी इसमें लगाकर जितना हाथ से दब जाए उतना दबा दीजिए। इस गिलास के पीछे सॉफ्ट वाले से हार्ड वाले से मारेंगे तो ये थोड़ा भी डिस्टर्ब हो जाएगा, तो फिर ये फैन का जो शाफ्ट है उसमें जाने में दिक्कत करेगा। पर आप हथौड़े से ना मारे, ये क्या करता है, जोर से मार देने से ये ख़राब हो जाता है, फिर
अच्छे से काम नहीं करता। ठीक है, तो आप कोशिश कीजिए किसी लकड़ी की चीज़ से मारे या फिर जो सॉफ्ट हो उससे मारे। ठीक है ना। तो हो गया, ये अच्छे से लग गया। ठीक है, अच्छे से लग गया है, बराबर हो गया, बाइंडिंग ऊपर की तरफ नहीं है। ठीक है, इनको हम लोग बैठाते हैं ठीक से। इसको उससे पहले आप क्या करें, स्प्रिंग लगा लें, जिससे क्या होगा, कभी आप फैन खोलेंगे तो ये उसमें फंसा नहीं रहेगा, निकल जाएगा। ओके, इसके बाद ये वाशर आता है, ये भी लगा दीजिए। ये लगा के आप इसको ऐसे करके दबा दीजिए। ठीक है, अब इसको ऊपर से लगा दीजिए। इसके बाद सबको थोड़ा थोड़ा टाइट करें। आप ये कोशिश ना करें पहले को पूरा टाइट कर देते हैं, फिर इसको पूरा टाइट कर देते हैं, फिर इसको पूरा टाइट कर दे, ऐसे ना करें। पहले इसको थोड़ा सा टाइट करें, फिर इसको थोड़ा सा टाइट करें, फिर इसको थोड़ा सा टाइट करें, ऐसे टाइट करें, ताकि ये जो शाफ्ट है वो अपनी जगह पे अच्छे से चला जाए। ठीक है, तो हम लोग अब पंखे का कनेक्शन कर लेते हैं। तो दोस्तों, रेड वाला वायर कॉमन हो जाता है, बाकी ये ब्लू और पीला ये आप कंडेंसर जोड़ दीजिए। तो सब वो कनेक्शन एक तो रेड वाले में करना है, और एक आप ब्लू या पीला दोनों में कुछ में किसी में कर सकते हैं। ठीक है, जिससे क्या होगा, एक में करेंगे तो ये सीधा घूमेगा और एक में करेंगे तो उल्टा घूमेगा, तो इसमें सीधा घूमेगा, आप उसमें जोड़ सकते हैं। ठीक है, तो मैं बाकी का वीडियो कनेक्शन करके इसको ऊपर लगा के दिखाता हूँ। तो दोस्तों, मैंने फैन का कनेक्शन कर दिया है और उसको ऊपर लगा भी दिया है। तो चलिए इसको ऑन करके देखते हैं ये पहले तरह चल रहा है कि नहीं चल रहा है, और इसमें आवाज़ गया या अभी भी है। तो चलिए इसको ऑन करते हैं। मैंने ऑन कर दिया। तो दोस्तों, फ़ैन काफ़ी अच्छा चल रहा है और बहुत जल्दी स्पीड भी हो गया। ठीक है ना, बहुत जल्दी तेज़ भी होगा, बहुत अच्छा चल रहा है, पहले से काफ़ी तेज़ चल रहा है, इसका आरपीएम पहले से ज़्यादा बढ़ गया। ठीक है, तो आप भी मेरे वीडियो देख के कोशिश करें, आपका भी फ़ैन बिल्कुल अच्छा हो जाएगा, बिल्कुल अच्छी तरह से काम करेगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।